सिंपल और इजी चिकन बनाने के लिए कढ़ाई में डालेंगे सबसे पहले तेल और उसके बाद डालेंगे हम लोग जीरा और प्याज। प्याज को अच्छे फ्राई करने के बाद मतलब गोल्डन ब्राउन जब तक ना हो जाए तब तक फ्राई करो। और उसके बाद डालेंगे नमक। उसके बाद हम लोग डालेंगे अपना अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट। मिर्ची का पेस्ट डालने के बाद हम लोग डालेंगे इसमें चिकन। और चिकन को करेंगे भून देंगे अच्छे से। उसके बाद भूनने के बाद हम लोग इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी फिर उसके बाद डालेंगे हम लोग धनिया पाउडर। उसके बाद डालेंगे हम लोग मीट मसाला। उसके बाद डालेंगे गरम मसाला का पाउडर। उसके बाद हम लोग डालेंगे धनिया। ये हमारा चिकन रेडी।